महल से लेकर कायरा के महल तक तुम्हारी और तुम्हारे भाई की शोहरत ने मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया है और मेरा दिल खुशी से भर दिया है। तुम्हारी जहानत और काबिलियत मुझसे 10 गुना बढ़कर साबित हुई। ये आप क्या कह रहे हैं बाबा? मैं सही कह रहा हूं फरजंद। सरदारी का नजरिया, हुकूमत का मकसद, ये सब तुम्हें बाखूबी मालूम है। तुम्हारी हिकमत अमली और तुम्हारी सियासी बसीरत को देखते हुए मुझे ये अंदाजा पहले ही हो चुका था। ये तुम ही हो जिसने हमें बताया कि कबीले की हयात में सिर्फ खाना बदोशी नहीं है। मेरे जाने के बाद तुम्हारे कांधों पर होगी कबीले की जिम्मेदारी। बाबा, तुम्हारा भाई भी ये बात जानता है, वो भी रजामंद है। तुम भी तैयारी कर लो इस जिम्मेदारी के लिए। ये बात तो तय है कि हम कबीले में नई जिम्मेदारियों के साथ ही लौटेंगे। अल्लाह हम सबका हामी और मददगार हो।